मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो अभी हम लोग काकड़ाझोर से निकल चुके हैं बुरुडी डैम जाने के लिए। बट प्रॉब्लम यह है कि हम लोगों को रास्ता उतना अच्छे से मालूम नहीं है एंड ऊपर से नेटवर्क भी अच्छे से काम नहीं कर रहा है, तो जीपीएस भी काम नहीं कर रहा है। और ऊपर से हम लोग स्टेट चेंज करेंगे, हम लोग झारखंड के अंदर घुसेंगे, तो पता नहीं उधर चेक पोस्ट पे हम लोग को रुकाएगा कि नहीं। तो चलिए चलते हैं। I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. हम लोग कितना भटक के जा रहे हैं। कार लोकेशन मारो, नेट तो ना चल मारो, नेट डाउनलोड करने कर ठीक जाओ, देखी देखी रास्ता नेट तो नहीं तो घोरा हो कि बुरुडी की डैम की नाम बुरुडी बुरुडी ना बुरुंडी ना बुरुडी 8 কিলোমিটার দেখাচ্ছে কিন্তু। হ্যাঁ আগে বুরুডি, হ্যাঁ তারপর ধারাগিরি। 8 কিলোমিটার এখান থেকে বুরুডিতে অনেক দূর চলে এলাম ভাই। তেল পাওয়া যাবে তো এদিকে? হঠাৎ করে কাঁটা গায়ে মা যা গাড়ি কাঁটা গায়ে, তাহলে তো গেল গল্প আছে। তার মানে এখানে রেখেছিল 15 কিলোমিটার দেখাচ্ছে। একটু তাড়াতাড়ি গেলে তেল একটু কম খাবে, যা আস্তে আস্তে। বুরুডি ড্যাম কত? 15। আমরা বুরুডি যাব। বুরুডি মানে উঠতে কতটা? 15 কিলোমিটার। এখান থেকে 40-50 কিলোমিটার আবার আসতে হবে। চলো চলো আসতে হবে, আর কি করে হবে, ঘুরতে এসেছি। চলো চলো উড়ে উড়ে যাওয়া। फाइनली यहाँ पे पेट्रोल मिल गया ब्लैक में, नहीं तो हम लोग को बहुत प्रॉब्लम होता। एक गाड़ी में पेट्रोल एकदम ही नहीं था, बहुत ही कम था। तो हमें अभी और 5 किलोमीटर आगे जाना है और हमें फिर से 50 किलोमीटर लौटना भी है, तो पेट्रोल बहुत ज़रूरी हो गया था। सोजा पे एदिके छिलो मने হয় না না ঠিক আছে ঠিক আছে। By thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. सो गाइस, ये रहा द ब्यूटीफुल बुरुडी डैम इन घाटशिला। है ना बहुत खूबसूरत? आप लोगों को कैसा लगा वो कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो यहाँ पे हम लोग का गाड़ी फोटोशूट के लिए लाइन अप हो गया है।
से रहा हम लोग का गाड़ी, वो भी इतनी मस्त लोकेशन के बीच में। और अभी हम लोग बैठे हैं, खाना ऑर्डर दे चुके हैं, अभी खाना आने का वेट कर रहे हैं। तो हम लोग ब्रेकफास्ट में अंडा टोस्ट और मैंडेटरी चाय ऑर्डर दिए हैं। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं। यहाँ से चाकाडोबा लौटने का वीडियो नेक्स्ट पार्ट में आएगा, तो तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड। स्टैंड टूट गया, अरे बाबा। दौड़ीटा तो सही।